राम राम किसान भाइयों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। मैंने इस वीडियो में 963 स्वराज की क्लिच रिपेयर की है। इस ट्रैक्टर में प्रॉब्लम थी कि इसके गियर आवाज़ कर रहे थे। अगर क्लिच दबा के अपन गियर डालते थे तो आवाज़ कर रहे थे और इसके क्लिच के अंदर से भी आवाज़ आ रही थी। तो हम आपको इसको खोल कर बताएंगे कि क्या क्या चीज़ें इसमें खोलनी पड़ती हैं दो जॉइंट अलग करने के लिए। आप मेरे मैकेनिक भाई खोल रहे हैं, आपको हम बताएंगे क्या क्या चीज़ें खोलनी पड़ती हैं और क्या प्रॉब्लम है इसमें, और इसका सॉल्यूशन भी बताएंगे आपको। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में आप बता सकते हैं आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। आप देख सकते हैं हमें ब्रेक राडें पूरी खोल लेनी हैं और हमें ये क्लैंप खोल देना है। ये दोनों 24 नंबर नट खोल देने हैं, ये पंप वाले हैं। और हमें स्टीयरिंग का क्लैंप खोल देना है। आप देख सकते हैं हम आपको बता रहे हैं। और बैलेंस के लिए साइड टेकें ठोक लेनी है क्योंकि बैलेंस गड़बड़ ना हो। और हमें जॉइंट के नट खोल लेने हैं और स्टीयरिंग पाइप खोल लेने हैं और एक्सीलेटर वायर भी निकाल देना है। आप देख सकते हैं ये चीज़ें आपको खोल देनी है। और जो छोटी छोटी चीज़ें जो भी जॉइंट अलग करने में अड़ रही होंगी या मतलब बिध रही होंगी तो वो चीज़ें भी हमें अलग कर देनी है। और जॉइंटिंग के सारे बोल्ट 17 नंबर खोल देने हैं। आप मेरी वीडियो को देखते रहिए, आपको पूरी डिटेल में हमने 963 की क्लिच रिपेयर करना बताया और क्या क्या चीज़ें खोलनी पड़ती हैं। मैकेनिक भाई तो पूरा जानते हैं, लेकिन किसान भाई के लिए हमने ये वीडियो बनाई है। आप देख सकते हैं हम चेक लगा देंगे और बैलेंस दोनों तरफ रखेंगे क्योंकि जॉइंट करने में कोई प्रॉब्लम ना हो सेंटर में लाने में, इसलिए हमें बैलेंस दोनों एक सा रखना चाहिए। और हम जॉइंटिंग के सारे बोल्ट खोल लेने हैं, जैसे मेरे मैकेनिक भाई खोल रहे हैं ऐसे ही खोल देने हैं और हमें ये जॉइंट अलग कर देना है। आप देख सकते हैं हमने ये जॉइंट अलग कर दिया है, आपको दिख रहा होगा। हम इसकी प्रॉब्लम भी बताएंगे। देख सकते हैं इसकी बेरिंग ख़राब हो गई हैं, दोनों बेरिंगें सीज हो गई हैं, इस वजह से इसमें आवाज़ आ रही थी। आप देख सकते हैं दोनों बेरिंग ही ख़राब हो गई हैं। एक बेरिंग छोटी वाली बेरिंग तो पूरी तरफ से बगर गई है, आप देख सकते हैं टूट चुकी है। और हम इसकी प्रेशर प्लेट खोल के बताएंगे। ये ट्रैक्टर पूरा अलग है। हम इसकी फिंगर भी बताएंगे, फिंगर सेटिंग कैसे की जाती है और क्या हाइट होनी चाहिए। और इसकी दोनों क्लेचें अलग होती हैं, वो हम आपको भी समझाएंगे थोड़ी देर बाद। पहले हम ये बताते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या क्या है। और गियर भी आवाज़ कर रहे थे, इसकी क्लिच भी फ्री नहीं हो रही थी, ये भी बताएंगे क्लिच क्यों फ्री नहीं हो रही थी। और इसकी बेरिंगें दोनों सीज हो गई थी और एक छोटी वाली तो पूरी तरह से ख़राब हो गई है और बड़ी वाली में थोड़ी सी प्ले है, इसलिए हम वो भी चेंज कर देंगे। देख सकते हैं हम पूरी प्रेशर प्लेट जल्दी खोल लेते हैं और आपको इसकी प्रॉब्लम बताएंगे और फिर सॉल्यूशन भी बताएंगे। आप देख सकते हैं इसकी क्लिच पूरी तरह से घिस चुकी है, इसलिए हम इसकी क्लिच प्लेट भी बदल देंगे। आप प्रेशर प्लेट देख सकते हैं, प्रेशर प्लेट भी कट चुकी है, आप देख सकते हैं। और इसकी पीटीओ वाली क्लिच भी की स्प्रिंगें भी पूरी तरह से लूज हो गई हैं, हल रही हैं, वो भी घिस चुकी है। इस वजह से हम इसकी पीटीओ वाली क्लिच प्लेट और फिंगर देख सकते हैं आप, बेरिंग सीज होने की वजह से इसके फिंगर पूरी तरह से ख़राब हो चुके हैं, इसलिए हम इस पूरी प्रेशर प्लेट को ही चेंज करें क्योंकि इसमें खर्चा वैसे ही ज़्यादा आ रहा है। अगर हम छोटा छोटा सामान लेंगे तो उतनी ही की आएगी जितनी प्रेशर प्लेट आएगी, इसलिए हम इसकी पूरी प्रेशर प्लेट चेंज कर देंगे। और हम इसकी बड़ी वाली बेरिंग निकालेंगे, इसके लिए हमें पूरी राडें निकालनी पड़ती हैं और इसमें बहुत राडें लगी हुई हैं, इसलिए हमें ध्यान से निकालनी हैं क्योंकि किसी की राड किसी में बीत सकती है। आप लगाएंगे तो लग भी जाएगी, इसलिए हमें खोलते समय अच्छे से ध्यान रखना है। और हमें राड निकाल के ही फॉर्क निकलेगा, नहीं तो फॉर्क भी नहीं निकलता है इसका। अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो लाइक करने से मेरा हौसला बढ़ता है क्योंकि वीडियो बनाने का मन भी करता है, क्योंकि लाइक आएंगे। अगर कोई लाइक नहीं करेगा तो वीडियो बनाने का मन भी नहीं करता। आप देख सकते हैं हम इसकी क्या क्या चीज़ें डालेंगे, क्लिच प्लेट, प्रेशर प्लेट और ये दोनों बेरिंग हम इनको या कंपनी की ही डालेंगे, लुक कंपनी की ही हम प्रेशर प्लेट डालेंगे क्योंकि हर ट्रैक्टर में लुक कंपनी की ही प्रेशर प्लेट डली होती है।
कोई भी ट्रैक्टर हो उसमें लुक कंपनी की ही प्रेशर प्लेट डली होती है। आप देख सकते हैं हम इसकी बेरिंग फिटिंग करेंगे, आपको बताएंगे कि बेरिंग कैसे फिट की जाती है, क्योंकि ये पूरा अलग ट्रैक्टर है, इसकी फिटिंग भी अलग है, नॉर्मल ट्रैक्टरों जैसी नहीं है। इसलिए आपको पूरे दिमाग लगा के ही इसकी फिटिंग करनी है, क्योंकि इसकी बेरिंग फिंगरों पे नहीं चलती है। इसकी कवर, बेरिंग का कवर रहता है वो चलता है। आपको बताएं कौन सा चीज़ें फिंगर पर चलती हैं। ये कवर फिंगर पर चलता है, ये बेरिंग नहीं चलती। ये बड़ी बेरिंग का कवर है, छोटी बेरिंग का कवर अभी उसमें कॉम निकली थी इसलिए वेल्डिंग के लिए पहुंचाया है। वो आ जाएगा तो फिर उसको भी फिट कर देंगे। पहले हम बड़ी बेरिंग फिट करेंगे और ट्रैक्टर में फिटिंग कर देंगे। आप देख सकते हैं जैसे फिटिंग हो रही है ऐसे ही आपको अपने घर पर फिटिंग कर देनी है। घर पर नहीं तो मैकेनिक भाई भी देख सकते हैं, क्योंकि ये ट्रैक्टर ज़्यादा नहीं आए हैं मार्केट में और ज़्यादा खुले भी नहीं हैं। यूट्यूब पे वीडियो भी अभी बहुत कम है। इसकी वीडियो अगर निकालो तो निकलती भी नहीं है, क्योंकि 963 की अभी वीडियो उतनी ज़्यादा डली भी नहीं है यूट्यूब पर। आप देख सकते हैं हम इसकी बेरिंग फिट कर देंगे, ये ट्रैक्टर में लगा देंगे और छोटी वाली की अब कवर आ जाएगा तो उसको फिर फिट कर देंगे। ग्रीस भी लगाना है अच्छे से और फिटिंग करना है, क्योंकि इसमें फ्री चले। ग्रीस बहुत ज़रूरी है, अगर ये फ्री नहीं होंगी तो पैडल टाइट हो जाता है। इस वजह से हमें ग्रीस लगा के इसकी अच्छे से फिटिंग कर देनी है। इसकी फिटिंग भी पूरी अलग ही है, आप देख सकते हैं। ये ट्रैक्टर में लगा देना है हमें। अब ये ट्रैक्टर में फिट कर देंगे हम लोग। फिर इसकी छोटी वाली बेरिंग का कवर आ जाएगा तो फिर छोटी वाली बेरिंग का कवर भी लगा देंगे। आप देख सकते हैं ये कट वाला हिस्सा हमें फॉर्क में फंसा देना है। आप देख सकते हैं ऐसे ही आसानी से फिट हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और हमें पूरी राडें फिटिंग कर देनी है, क्योंकि याद रखना है और हमें आसानी से फिट हो जाती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। बस याद रखना है कि कौन सी किस में लगी थी। और हम लुक कंपनी की प्रेशर प्लेट फिटिंग करेंगे और लुक कंपनी की क्लच प्लेट भी फिट करेंगे। इस पर लिखा हुआ है फ्राइवल साइड कौन सा हिस्सा रखना है, और हम आपको बताएंगे कि ये कौन सी क्लच प्लेट है, मेन वाली या फिंगर वाली। ये है हमारी पीटीओ वाली, ये पीटीओ वाली क्लच प्लेट है, क्योंकि और ट्रैक्टरों में ये मेन क्लच प्लेट होती है, लेकिन ये पीटीओ वाली क्लच प्लेट है। इसलिए बताएंगे कि इसका उल्टा पूरा सिस्टम है। हम आपको प्रेशर प्लेट फिटिंग करेंगे और आपको बताते जाएंगे कि क्या क्या चीज़ें इसमें अलग हैं। आप देख सकते हैं इसका सेंटर मिला लेना है हमें। ये मेन वाली क्लच प्लेट है, इसमें ये पीटीओ वाली नहीं है। और ट्रैक्टरों में इसमें पीटीओ वाली होती है। जे है डुअल क्लच, जे है डबल क्लच, और ट्रैक्टरों में होती है डुअल क्लच। डुअल क्लच में उल्टा सिस्टम होता है पूरा। आप देख सकते हैं जे है पीटीओ वाली जो घुमा रहे हैं, हम सेंटर मिला रहे हैं, इसमें शाफ्ट में लगा रहे हैं। ये है पीटीओ वाली क्लच प्लेट और ये फ्री रहती है बिल्कुल। और में अगर हम प्रेशर प्लेट कसते हैं तो ये टाइट हो जाती है, लेकिन नहीं, ये रिप्टों पर लगी होती है। आपको दिखाएंगे, देख सकते हैं। अब ये ऐसी फ्री रहेगी, जैसे जैसे हल रही है ऐसी हलती रहेगी इसमें। अगर हम प्रेशर प्लेट भी कस देंगे तो भी हलती रहेगी। और हम प्रेशर प्लेट टाइट करेंगे और इसकी फिंगर हाइट भी बताएंगे आपको कितनी होनी चाहिए। और ये जो प्रेशर प्लेट में लगी होती है वो मेन गियर की क्लच प्लेट है। ये उल्टा सिस्टम है इसमें, इसीलिए हमने ये वीडियो बनाई है, क्योंकि ये इसमें पूरा ही उल्टा सिस्टम है। और क्लच प्लेट पूरी अंदर से फ्री रहेगी इसकी। और इसकी हाइट हम नाप रहे हैं। इसकी पीटीओ वाले फिंगर रहेंगे 75 mm और मेन वाले रहेंगे 32 mm। और क्लचों में पीटीओ मेन फिंगर ऊपर रहते हैं, पीटीओ नीचे रहते हैं, लेकिन इसमें उल्टा है। पीटीओ वाले ऊपर रहेंगे, मेन वाले नीचे रहेंगे। और पीटीओ वाले की रहेगी 75 mm और मेन वाले रहेंगे 32 mm।
इसीलिए आपको ध्यान से फिटिंग करना है। और रिप्टों से हमने ये नापा है, अगर हम झिरियों से नापेंगे तो कम हो जाएंगे, लेकिन रिप्टों से 75 mm और मेन के 32 mm। आप देख सकते हैं, हम इसको जॉइंट कर देंगे और जो भी खोला था हमने वो फिटिंग कर देंगे और आपको फिटिंग करके बताएंगे भी कैसे क्या क्या फिटिंग होता है। आप देख सकते हैं राडे फिटिंग कर देंगे हम, और जो जो क्लैम्प व्लैम्प खोले थे वो सारी चीज़ें हम फिटिंग कर देंगे और फिटिंग करके आपको वीडियो में बताएंगे। आप देख सकते हैं हमने फिटिंग कर दी है सारी चीज़ें। और रात हो गई है, रात इस वजह से हो गई है क्योंकि सामान बहुत लेट आया था, क्योंकि इसमें ढूंढना पड़ता है सामान, इस वजह से लेट हो गया था सामान, इस वजह से हम लोग भी लेट हो गए हैं। लेकिन आपको बताएंगे, हमने सारा कंप्लीट कर लिया है और अब इसको स्टार्ट करेंगे हम लोग। आप देख सकते हैं हमने स्टार्ट कर लिया है और इसकी अब जस्टिंग मिलाएंगे। आप देख सकते हैं इसकी जस्टिंग मिला देंगे हम लोग। प्ले सेट करनी पड़ती है हमें, इसमें प्ले नहीं रहेगी तो फिर बेयरिंग ख़राब हो जाएंगे, इस वजह से हम इसकी प्ले सेट कर देंगे और फिर हम स्टार्ट करके, स्टार्ट तो है ही, हम फिर चला के बताएंगे आपको, गेयर डाल के बताएंगे, उसकी आवाज़ भी चेक कर लेंगे। इसमें आवाज़ तो नहीं आ रही है, लेकिन अभी तो आवाज़ नहीं आ रही है और गेयर भी आसानी से आ रहे हैं। सारे गेयर हम चेक कर लेंगे, बैक गेयर पहला दूसरा तीसरा चौथा गेयर, हम सारे बैक गेयर चेक कर लेंगे और फिर किसान भाई को ट्रैक्टर दे देंगे। आप देख सकते हैं हमने सारे गेयर चेक कर लिए हैं। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में आप बता सकते हैं आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। राम राम किसान भाइयों, मैकेनिक भाइयों।